सो हे गाइस, वेलकम टू माय न्यू वीडियो। तो दोबारा से हम आ चुके हैं न्यू गेम लेके। तो इस गेम का नाम है गेमिंग क्राफ्ट सिम्युलेटर। तो ये किसी बिल्ड का गेम है। तो फिलहाल स्टार्ट करते हैं, लॉगिन होने देते हैं। क्लेम कर लेते हैं। ओ भाई 94 का प्रॉफिट हुआ। तो कुछ और 91 ठीक है। ओ भाई कस्टमर आ गया, शुरू होते ही कस्टमर आ गया। तो एक्सेप्ट कस्टमर ठीक है। ओ किधर जा रहा है ओके, किधर जा रहा है ये? अच्छा गेम खेल रहा है, ठीक है। अबे ये क्या है भाई? अबे डंडा डंडा मारते हैं भाई इसको। तो यहाँ पे 3 हमको पीसी सेटअप मिलते हैं, PC1 एंड PC2 एंड PC3 ठीक है। यहाँ पे 3 पीसी सेटअप मिलते हैं हमको, और तीनों ये सेम टू सेम है भाई, जैक अलग है। ये क्या है? बाय न्यू गेम एंड इंस्टॉल इन योर सिस्टम ठीक है। ये क्या है? ठीक है, फिलहाल इसके बाद करते हैं। अच्छा ये पूरा ये खत्म होगा तब तक ये चलेगा ठीक है। अभी ये देखो ये कस्टमर्स को यहाँ पे देखते हैं। कस्टमर टू प्लस फॉर 10 मिनट्स। अच्छा कस्टमर आ गया, इसको क्या कैन आई प्ले कार रेस, एक्सेप्ट या नो एक्सेप्ट, रिफ्यूज, एक्सेप्ट कर दे, एक्सेप्ट कर दिया। अब इसको देखते हैं ये कहाँ जा रहा है। अच्छा ये Start your engine. अबे ये हमारे शोरूम का लोगो भी दिया हुआ है, गेम प्ले गेमिंग ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हो PC4 एंड PC5 एंड PC6 PC7 PC8 PC9 ठीक है। तो यहाँ पे फिर हम 9 PC रख सकते हैं। हमारा मेन PC ये रहा, तो इसको स्टार्ट करते हैं ठीक है। तो यहाँ पे इकॉन डैक नीचे जाके चेयर्स वगैरह है। तो फिलहाल हम न्यू PC स्टार्ट करते हैं। ये 300 वाला लेते हैं ठीक है। 300 500 ठीक है। चेयर कौन सी ले? फिलहाल ये चेयर ले लेते हैं। अब कंप्यूटर्स का पार्ट्स लेते हैं कौन सा? अब एक कस्टमर आ गया, फिर लेंगे भाई ठीक है। कैन आई प्ले रेड एक्सेप्ट, हाँ भाई खेल ले। ओ फर्स्ट पीसी जो ठीक है ये कर रहा है। अबे ये कौन सी गेम खेल रहा है ये? ओ कौन सी गेम खेल रहा है भाई तुम? हेलो अबे ओ ठीक है। फिलहाल इसको देखते हैं यहाँ पे क्या है। ओ भाई गेमिंग पीसी, यहाँ पे हम भाई तगड़ा पीसी बनाएंगे। तो फिलहाल चलते LEDs वगैरह लेने।
कंप्यूटर पार्ट्स एक ये लेते हैं और एलईडी ये ले लेते हैं। ठीक है भाई, ओ भाई ठीक है, पैसा भी मिल चुका है हमको। तो हाँ ये रही भाई, ये एलईडी जो कि हमको यहाँ पे रखनी है। हाँ ठीक है, देखो इधर से आया, इधर से आया, इधर पैसे रख के चलाइए। ठीक है, अब हम उसमें देखते हैं। हाँ जैसे अब दो चीज़ें आप लगानी थी। आई कैन प्ले ब्रांडमैन एक्सेप्ट कर दिया भाई। अब इसको देखते हैं, वहाँ पे जाता है इधर पीछे जाते हैं। अब ये आया, देखो ये आया, इधर से ऐसे रख के चला गया। तो भाई टास्क देखते क्या है हमारा। टास्क में कुछ दिखाई दे रहा। हाँ इसको क्लेम कर लेते, इसको क्लेम कर लेते, इसको क्लेम कर लेते। ठीक है, तो फिलहाल हमको वो ये सब लेनी। तो फिलहाल हाँ ठीक है, कौन सा लेंगे, ये लेते कीबोर्ड ये लेते हैं। ये ले लेते हैं, ये भी ये ले लेते हैं। ठीक है, आ गया भाई हमारा ऑर्डर, सब कुछ आ गया। ठीक है, डंडा नहीं उठाना है हमको, ये उठा। तो ये ग्राफिक कार्ड है, मुझे ऐसा लग रहा है यहाँ पे डालना है। ठीक है, डल गया। अभी तक भाई वेब पेज स्टार्ट नहीं हुआ। जो कस्टमर आ गया फिर स्टार्टअप करेंगे। फिलहाल इसको देखते हैं क्या है ये। आई कैन प्ले थिंग ऑन बाय करना होगा। ये कौन सा है, हाँ ये वाला है भाई, इसको बाय कर देते हैं। ओ भाई मनी नहीं है हमारे पास। बैक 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 जाओ, इसको और डंडा मारते डंडा भाई। चल कहाँ से आ जाता है पता नहीं। फिलहाल हम ये वगैरह ये रख लेते हैं वहाँ पे। माउंट चालू है तो माउंट को भी वहाँ रख देते। वेल डन। अपग्रेड पीस नहीं करना भाई। फिलहाल ये एक और बॉक्स है, इसमें देख लेते क्या है। अच्छा माउस के नीचे रखने का है। ठीक है, फिलहाल अपग्रेड कर लेते, गेम्स वगैरह डाल लेते इसके अंदर। एक ये डालेंगे। ठीक है, एक ये डाल देंगे। एक ये डाल सब जितने भी गेम्स है उतने सब के सब डाल देंगे। ठीक है, ये भी गेम डाल देते इधर। ये भी कस्टमर आ गया भाई। रुको भाई, मेरे को गेम डाल देना, फिर मैं आता हूँ इधर। अबे यार कस्टमर क्या चाहिए इसको। हाँ भाई चचा जी बोलो, क्या चश्मा उसमें पहन के आ जाते हो। आई कैन प्ले डेली किक। भाई खेल लो भाई, खेल लो, मज़ा कर लो भाई। फिलहाल उस किसी को देखते हैं। 7 गेम डाल चुके। फिलहाल ये पैसे से गेम खरीद के ये इंस्टॉल कर लेते हैं। ठीक है, ऑल सिलेक्ट सभी में डाल देते हैं। ठीक है, ये भी ऑल सिलेक्ट सभी में डाल देते हैं।
पे 9 दिखा चुका है, देखो सब में 9 गेम इंस्टॉलेड गेम। ठीक है, ये कौन सी गेम खेल रहा है भाई? ओ भाई, हाँ, ये क्या कर रहा है? पैसे उठाते हैं और उसको गेम्स डाल देते भाई। वो एक गेम जो लास्ट में था ये रही, ऑल सिलेक्ट ऑल। तो भाई 10 की 10 गेम्स आ चुकी है अब। पीसी फॉर टास्क में देखते हैं। हाँ, ये क्या है? इंस्टॉल हाईएक्स सिम्युलेटर गेम्स। ठीक है, ये क्या है? ठीक है। कस्टमर हाँ आ गया। हाँ नहीं भाई, हमारे पास डंडा ले, ये ले। नहीं है हमारे पास, पता ही नहीं है हमारे पास, क्यों आ जाते हो मेरे सामने? फिलहाल ये क्या है? इन्फॉर्म मेकिंग सोशल मीडिया। अबे नेटवर्क एरो। ओके भाई, इसमें हमको क्या करना चाहिए? कुछ भी नहीं करना चाहिए। फिलहाल वो चाचा ने गेम खेल बस ख़त्म होने वाला है। देख लेते सोशल मीडिया नहीं हमारे पास, कितनी है? फिलहाल किसको करेंगे? हाँ ये कर लेते। ठीक है, आई होप ऑन एंजॉय। ठीक है भाई, यहाँ से भाई ये क्लाइम कर लेते। ठीक है, अब भाई कस्टमर आई हो, क्यों नहीं आ रहे हो भाई? ये क्या है? अबे डोर बटन, अच्छा बंद होगा क्या? फिलहाल बंद हो गया है ये मेरा शटर। ठीक है, स्टार्ट कर देते इसको। फिलहाल सुबह हो गई है, शटर को कर देते हैं। आ जाओ भाई, आ जाओ कस्टमर, आ जाओ। हेलो, कहाँ गए? आ जाओ भाई। ये क्या? यू कैन गो इंस्टॉल रीच लेवल 8। हाँ ठीक है, अबे आ गया कस्टमर आ गया। चच्ची जी बोलिए, क्या चाहिए आपको? आई केयर। नहीं भाई, ये तो हमारे पास नहीं है, बट देखना पड़ेगा कौन सा। तो ये तो हमारे पास नहीं है चच्ची जी, सॉरी। डंडा हमारे पास नहीं है, तो भी आ जाते। पता नहीं। अबे ये इसलिए उड़ेगा, देखो कैसे चल रहा है, टेढ़ा मेढ़ा। फिलहाल कस्टमर आ गया, देखते आई कैन प्ले डेली की। हाँ भाई, खेल ले तो खेल ले। फिलहाल हमारा लेवल कितना है वो देख लेते हैं। नहीं भाई, हमारा लेवल तो कितना है वो बता नहीं रहा है ये। आई थिंक हमारा 3 लेवल है। ठीक है, तो फिलहाल इस शॉप को हम अपग्रेड कर देते हैं। ठीक है, यहाँ से ठीक है। ओ गेम ऑन। ठीक है, गेम ऑन कौन सा वाले? कस्टमर आ गए। ओ भाई, दो अच्छा साथ में है। ठीक है भाई, तुम दोनों खेल लो भाई। तुम दोनों इस पीसी पे बैठ जाओ और दोनों खेल लो। ठीक है, दोनों यही गेम खेल रहे हैं, साइड से मल्टीप्लेयर खेल रहे हैं। ठीक है, इधर साइड से कौन गया था? हाँ ये रहा। और भाई जल्दी पूरा करो और पैसा दे के चल, निकल इधर से जल्दी। हेलो चोर, कैसे हो?
भाई जल्दी खेलो, निकल इधर से, दूसरे भी आने हैं, उनको भी खेलना है। ठीक है, इधर पैसा रखो और जल्दी निकल। हाँ ऐसे। हाँ कस्टमर आ गया भाई। चाचा जी तेरे को क्या चाहिए? कैन आई प्ले मदर केयर? ठीक है भाई खेल ले, तू भी खेल ले। अब तुम तीसरा कंप्यूटर पे बैठा, ठीक है? अरे अच्छा ये कौन सी गेम है भाई? हाँ ठीक है भाई, फिलहाल इस कंप्यूटर को अपग्रेड करते हैं, ठीक है? हाँ पीसी वगैरह चेंज कर लेते हैं, ठीक है? अबे ये खेल रहा है शायद से, इसलिए नहीं हो रहा। अब कर, अबे अंदर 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 अभी तेरे को बताता हूँ, ये डंडे लेके। हाँ आगे आगे आगे। ओ भाई हट हट, चोरी करने मेरे दुकान में, वो भी। हाँ ठीक है, कस्टमर आ गया। आई कैन प्ले डेली किक। हाँ भाई खेल लो तुम। कहाँ जा रहे हो? अरे तुम उठो भाई, कितनी देर लगाओगे? और चोर वोर कोई आता नहीं है? ठीक है देख लेते हम। आइए क्या है? नहीं भाई ऐसा कुछ भी नहीं चाहिए हमको। अच्छा ये था, हाँ ये था। ये देखो इसको पीछे पीछे चल रहा है भाई चोर। अंदर आ, अभी तेरे को बता रहा हूँ, दो डंडे मार के अभी पता चलेगा। आ गया भाई, दो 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 साथ में आना, ठीक है? तो हाँ एक करने दे दे, खत्म हो रहा है। और तुम भाई अब दोनों कितने खेलोगे भाई? जल्दी निकलो यहाँ से, और भी कस्टमर है हमारे पास भाई। जल्दी भाई इसको ये पूरा होने में थोड़ी देर हो जाएगा। 1 2 and 3। हाँ ठीक है, अब तुम दोनों देखो भाई, तुम दोनों जाओ जाओ हेलो। कैन वी प्ले रेड डबल? हाँ भाई कुछ वेट करो, तुमको भी खेल लेना मिलेगा, ठीक है? और ये दोनों जा ही रहे, तुम तक वेट करो। भाई तुमको कितना घंटा और लगेगा? जल्दी उठो भाई। यहाँ तक अब ये कोई देखने जा रहा है, ये भी कब तक ये खेल रही है? ऐसे रखो और जल्दी निकल जाओ। ये भी खड़ा, ये भी कैसे रख इधर से और निकल जाए। भाई क्या है तेरे को? बाय, देखते कितने का है फिर बाय करेंगे। हाँ ये है, तो इसको कर लेते बाय। आगे ये भी। हाँ भाई जाओ, बोलना पड़ेगा तुमको भी क्या? बस थोड़ी देर चाचा, तुम दोनों तो ये पूरा ही होने वाला है। ये पूरा हो गया अभी इसको। हाँ चलिए बैठ जाओ आप दोनों। हाँ तो हम क्या करने जा रहे थे? हाँ ठीक है, हम अपने शोरूम को अपग्रेड करने वाले थे। तो भाई आप देंगे ना ये लोग?
ठीक है हमारा शोरूम नहीं एसी वगैरह भाई ठीक है क्या चाहिए तुमको? हाँ भाई कूलर, हाँ तो भी जैसा ठीक है। एसी डालनी है भाई हमको, एसी डालनी है। एसी कितनी होती है? 3000 भाई, 3000 कहाँ से निकाले? ठीक है इस वीडियो को करता हूँ मैं। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।